हाथ रखो, डाउन, रिलैक्स, रिलैक्स, स्टार्ट, ऊपर, रिलैक्स छोड़ी बॉडी, बॉडी रिलैक्स। हाँ चलो, ठीक है। ढीला, ढीला छोड़िए। मेरा नाम विधान है। मैं आईटी कंपनी में वर्क करता हूँ, तो मुझे डेली 7-8 घंटे लंबा बैठना पड़ता है। उसके कारण मुझे बैक पेन हुआ था। फिर मेरा नीरज सर से मिलना हुआ। फिर उसके बाद में 1-2 सेशन के बाद में मेरा बैक पेन अब ठीक हो गया 90%। हाँ, अब कितनी देर तक सिटिंग कर पा रहे अब तो अच्छे लंबा कर पा रहा हूँ 7-8 घंटे। हो? ओके, थैंक यू।